जब भी बंदा कोई उदास होता है या स्ट्रेसफुल होता है, तो एक बहुत सिंपल सी रेमेडी है कि आप जाके ग्रीनरी में बैठिए और नेचर से जुड़िए। ऑटोमेटिकली जो है वो जो बंदा हील हो जाता है उस ग्रीनरी से, क्योंकि हमारे जो हार्ट चक्रा है जिसे हम मन कहते हैं, उसका कलर ग्रीन होता है। और पिंक, ग्रीन और पिंक ये दो कलर हार्ट चक्रा से रिलेटेड होते हैं, जो ऑटोमेटिकली जब हम नेचर में बैठते हैं वो